अभी इस टाइम में कोरोना बहुत ज़्यादा फैल गया, तो आपके लिए मैं थोड़ा हेल्प करने वाला, मदद करने वाला एक लेकिन ये कुकिंग वाला कुछ मतलब आपको हर दिन में जैसे कुकिंग का वीडियो देता हूँ ऐसा कुकिंग नहीं है, लेकिन फिर भी ये कुकिंग का वीडियो है। तो प्लीज़ ये वीडियो आप लोग देखो और ज़्यादा से ज़्यादा जितना लोगों हो सकते हैं आप शेयर करो, क्यों आपको हेल्प होगा, उनके साथ साथ और भी दूसरे लोगों का हेल्प होगा। आपको आज हम दिखा रहे हैं कैसे एक करा बनते हैं वो दिखाऊंगा। तो करा के लिए हमको चाहिए ब्लैक पेपर, लौंग, इलायची, आधा नींबू, तेजपत्ता, हनी, तुलसी पत्ती, सौंफ, दालचीनी, अदरक को हम आधा आधा स्लाइस में काट देंगे। हम एक बोल ले लिया, इसके अंदर 2 कप पानी दे देंगे। आपके घर में जितना मेंबर है उतना हिसाब से आप ये चीज़ बनाइए। और हम 2 कप पानी दे दिया, चुटकी भर हल्दी ऐड कर देंगे, तो मसाला था वो सब कुछ इधर ऐड कर देंगे। अदरक को हम क्यूब्स में काट लिया, दालचीनी, तुलसी के पत्ते, तेजपत्ता, लौंग, इलायची, इनके साथ साथ और सौंफ ऐड कर देंगे। देखिए इसको एक साथ सबको मिक्स कर देते हैं और इसको ऐसे ही 5 मिनट तक एकदम रोलिंग बॉयल होता है, इसको ऐसे बॉयल करना होगा। देखिए हम आपको बोला था जो रोलिंग बॉयल हो मतलब होता है ऊपर का पानी नीचे आना चाहिए, नीचे का पानी ऊपर आना चाहिए। देखिए रोलिंग बॉयल हो गया, गैस को बंद कर देंगे और जो हनी है, नींबू है वो देके सर्व करेंगे। तो चलिए ग्लास की तरफ चलते हैं। ग्लास में हम नींबू निचोड़ देंगे, पूरा एक नींबू का आधा नींबू इधर पूरा निचोड़ देंगे। दूसरे ग्लास में सेम ऐसे ही करेंगे, नींबू के साथ साथ हनी भी ऐड कर देते हैं। अब लोग ये चीज को दिन में एक बार अच्छे से क्वांटिटी में इसको एकदम बना कर रख दीजिए और इसको बीच बीच में इसको लीजिए और पीते रहे, गर्म करके पीते रहे, तो आपका हेल्थ के लिए बूस्टर का काम करेगा। तो आपको दिखा दिया, आपको जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, आपका भी मदद होगा, दूसरे लोगों को भी मदद होगा। तो चलिए इतना इस वीडियो के लिए इतना तक।